मैं इस जादुई अंडे को तोड़ देता हूँ और मुझे मिल जाएगा दुनिया का सबसे बड़ा मॉन्स्टर और मैं इस दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी बन जाऊंगा। अरे वाह, मुझे तो मॉन्स्टर मिल गया। अब मैं मेरा अंडे को तोड़ता हूँ और मुझे मिल जाएगा तुझसे भी बड़ा मॉन्स्टर। अरे वाह, मुझे तो सबसे बड़ा मॉन्स्टर मिला। अरे तुम दोनों के पास तो सबसे कमजोर मॉन्स्टर है। मैं मेरा अंडे से एक ऐसा मॉन्स्टर निकालूंगा जिसको देख के सबका होश उड़ जाएगा। रुक रुक, अभी दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार? जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो। ये देख, मेरा सबसे खतरनाक